तो भाई दोस्तों, अब इस टाइम जा रहे हैं हम भाई शहर की ओर। तो आप देख रहे होंगे ये होता है गैंगवे। इस तरीके से जो है ना नीचे की तरफ उतरा जाता है भाई शिप से, और ज़्यादा दूर नहीं है, बस शिप से थोड़ा सा आगे चलना है 100-200 मीटर और एग्जिट गेट आ जाता है। हेलो फ्रेंड्स, हाउ आर यू? यस। तो भाई डिस्चार्जिंग होती हुई अपने शिप पर।